अस्सलाम वालेकुम। ये माशाल्लाह से शारिक भाई का जानवर शारिक भाई के घर पे पहुंच चुका है। नहीं, सारे ब्लैक नहीं है। ये माशाल्लाह से पहला बछड़ा अनलोड हो रहा है। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। माशाल्लाह से 2 बछड़े अनलोड हो गए। माशाल्लाह ये शारिक भाई का तीसरा जानवर। ये माशाल्लाह से चौथा बछड़ा शारिक भाई का अनलोड हो रहा है। माशाल्लाह। और ये इस ट्रक का आखिरी बछड़ा अनलोड होते हुए। माशाल्लाह माशाल्लाह। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। माशाल्लाह माशाल्लाह। माशाल्लाह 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 माशाल्लाह। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह।
माशाल्लाह माशाल्लाह। ये बाहर शारिक भाई ने अपने सारे दुम्बों का सेटअप लगाया हुआ है। माशाल्लाह। माशाल्लाह माशाल्लाह। ये सारे दुम्बे